ओए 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 यार 3 दिन हो गए, कोई नहाया भी है अभी तक? मैंने तो नहीं हिम्मत की यार, पानी इतना ठंडा, बंदे को देख के बुखार चढ़ गई। ब्रो मेरी तो जम गई थी ठंडे पानी से, दोबारा हिम्मत नहीं हुई नहाने की। ऊपर से गीजर चलाने के 1000 एक्स्ट्रा मांग रहे थे कि जी बिल ज्यादा आता है। तभी मैं तुम्हें कह रहा था कि मेरे घर जाके नहाएंगे 3-3 बार। क्यों भाई, तेरे घर क्या सीन है? सीन, यहाँ कैनन का इलेक्ट्रिक फास्ट गीजर लगा हुआ है, सोलर पे भी चलता है। गर्म पानी ऑन डिमांड, 800, 1200 और 2000 वॉट मोड्स, डिजिटल डिस्प्ले भी है, ना वेट ना बिल की टेंशन। मतलब अब हम तीनों इकट्ठे? और इकट्ठे नहीं भाई, अलग अलग, लेकिन जितनी दफा चाहो नहा लो, बेशक 3-3 बार, क्योंकि कैनन यहाँ सब संभाल लेता है। मैं तो जा रहा हूँ भाई, मैंने 3 दिन का बदला लेना है। पहले मैंने नहाना, रुक जा।